बहुत खतरनाक बलगम वाली खांसी हो रही है आपको, खांस खांस के खुद का भी और घर वालों को भी नाक में दम कर रखा है, उसके लिए बहुत आसान और क्विक एक नुस्खा है। उसमें आपने क्या करना है, अदरक का जूस निकालना है 1 चम्मच, शहद 1 चम्मच, इन दोनों को बराबर मात्रा में लेके हल्का सा गरम करिए और इमीडिएट पी जाइए। कम से कम दिन में 3 से 4 बार पीजिए। बहुत ही प्रूवन नुस्खा है ये। आप देखिए इमीडिएट आराम मिलेगा और आपको बाहर की दवाइयों पे डिपेंड होने की ज़रूरत ही नहीं है।